हैं। लंबी गहरी सांस लेते हुए बैठ जाएंगे वज्रासन में। वज्रासन दोनों पाँव को पीछे को करते हुए, उंगलियां जमीन पर पीछे की ओर, और इसे कहते हैं सिंहासन। इसी आसन में हम जीभ बाहर निकालेंगे और करेंगे सिंह गर्जना आसन। शेर की तरह दहाड़ते हुए जीभ बाहर की ओर और गले से आवाज़ निकालते हुए इस तरह। इस अभ्यास को 5 से 7 बार करेंगे। बहुत जोर लगा के ना करें, सरल तरीके से धीरे धीरे करेंगे। अब हम करेंगे